सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले iQOO Z10 लाइट के फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम जिसे वॉल्यूम प्रॉब्लम है, आवाज़ बढ़ाना चाहते हो या कम करना चाहते हो तो कैसे करोगे। इस वीडियो में लाइक करो आपको हम बताने वाले हैं, तो शुरू से लेकर एंड तक बना रही। तो सेटिंग को यहाँ ओपन करना, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। आपको थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेना है, साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन देखने मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे 4 प्रकार के वॉल्यूम है, यहाँ भी बढ़ा सकते हो जिसका कम हो। इसके बाद और आगे की हम जानकारी बताते हैं। उसके नीचे ऑप्शन देखने मिलता है, ये बंद होगा। तो जैसे इसको हम ऑन करते हैं तो यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ाएंगे तो 150% बढ़ेगा। अगर ये बंद रहेगा तो 100% बढ़ता है वॉल्यूम पर। अगर इसको हम ऑन कर देते हैं, वापस दिखा देते हैं आपको ट्रेमलो, देख सकते हैं 150% वॉल्यूम बढ़ रहा है वॉल्यूम। इसके बाद इसी तरह से आप सेटिंग भी कर पाओगे। तो हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। अगर हमारी वीडियो आपको यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।